चाय पीने के लिए गहराई से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। काजीनाग वाटरफॉल। ओ भाई कितने चले भाई? ओ फ्लोरा पार्क कितने चले? मैंने खुद नहीं पता कितने चलना है यार। माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना है क्या? नहीं, हम आज K2 पे चढ़ेंगे यार। और मैं आज वैलेंटाइन मनाने जा रहे हैं पहाड़ों के साथ। हमारे पहाड़ी हमारे वैलेंटाइन है। आज हम एक नेशनल पार्क में जा रहे हैं जो कि हमारे बारामूला में ही है, और हमें पता नहीं है आज तक कि हमारे बारामूला में भी एक नेशनल पार्क है। तो ये यावर साहब की मदद से ही हम लोकेट कर पाए इस मैप पे, गूगल मैप पे, कि कहाँ पे ये है ये नेशनल पार्क। तो अब हम जा रहे हैं। अब मैं आपको व्यू दिखाऊंगा सुबह का, कश्मीर बारामूला का सुबह का व्यू, मॉर्निंग व्यू दिखाऊंगा। गाँव को अभी हम एक सहला विलेज में, सहला बोलते हैं इसको। और अभी हम यहाँ पे रुके हैं कुछ चाय पीने के लिए। तो इसके बाद हम अपना जो ट्रैकिंग है वो स्टार्ट होगी। जा रहे हैं इंशाल्लाह, वी आर गोइंग टुवर्ड्स काजीनाग। हम लोग जा रहे हैं इंशाल्लाह काजीनाग नेशनल पार्क। तो इस सिलसिले में वी आर वेरी थैंकफुल टू द कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट नॉर्थ कश्मीर एंड आवर वेरी डियरली परवेज साहब, आवर डियर रईस साहब और तमाम फॉरेस्ट ऑफिशियल्स का हम दिल की उम्मीद गहराई से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं।
है।